ਸਰਹੱਦੀ ਤਹਿਸੀਲ ਅਜਨਾਲਾ ਦੇ ਪਿੰਡ ਗ੍ਰੰਥਗੜ੍ਹ ਅੰਦਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ ਐਨਆਰਆਈ ਸਨਮ ਕਾਲੋ ਵੱਲੋਂ ਵਰਲਡ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ ਸੰਸਥਾ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਬਾਰਡਰ ਕੰਢੇ ਵਸੇ ਪਿੰਡ ਗ੍ਰੰਥਗੜ੍ਹ ਅੰਦਰ ਕੈਂਸਰ ਚੈੱਕਅਪ ਕੈਂਪ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਤੌਰ ਤੇ ਪੇਂਡੂ ਤੇ ਪੰਚਾਇਤ ਰਾਜ ਮੰਤਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਧਾਲੀਵਾਲ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਚੈੱਕਅਪ ਕੈਂਪ ਦੌਰਾਨ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਇਸ ਕੈਂਪ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਲਿਆ। ਇਸ ਨਾਲ ਹੀ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਮਾਹਿਰ ਟੀਮ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਕੇ ਮੁਫਤ ਟੈਸਟ ਵੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਇਸ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੈਂਪ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਐਨਕਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਪੇਂਡੂ ਵਿਕਾਸ ਤੇ ਪੰਚਾਇਤ ਰਾਜ ਮੰਤਰੀ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਐਨਆਰਆਈ ਵੀਰਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਤੇ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਜਿਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਲਦ ਹੀ ਸੂਬੇ ਅੰਦਰ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਵੀ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾਣਗੇ। ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼, ਘਰ ਬੈਠੇ ਸਰਕਾਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਓ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼। ਹੋਵੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਦਾ ਮੁੱਦਾ ਜਾਂ ਜਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਖੂਨੀ ਪਲ, ਹੁਣ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਤੇ ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਦੇਣਾ ਪਵੇਗਾ ਜਵਾਬ। ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਚੇਤਨਾ ਬੋਰਡ ਯੂਕੇ ਦੀ ਇੱਕ ਅਨੋਖੀ ਪਹਿਲ ਪੰਜਾਬੀ ਲੈਬ ਐਪ ਅੱਜ ਹੀ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ, ਨਾਲ ਹੀ ਹਰ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਭਰ ਕੇ ਆਪਣੇ ਐਮਪੀ ਨੂੰ ਈਮੇਲ ਰਾਹੀਂ ਸਬਮਿਟ ਕਰੋ, ਜੋ ਬਣੇਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸਾਥੀ, ਕਰੇਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਰਾਖੀ। ਵਰਲਡ ਕੈਂਸਰ ਕੇਅਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੋਂ ਸਨਮ ਕਾਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ, ਇਹ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੀ ਅਸਲੀ ਸੇਵਾ ਹੈ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਮਨ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਚੂਜ਼ ਕੀਤੀ, ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਚੁਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਬੇਹੱਦ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਲਾਕਾ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਕੈਂਪ ਲਾਉਣ 'ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜੀ ਐਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਔਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਵੀ ਦਵਾਉਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਐਨਆਰਆਈ ਮਹਿਕਮਾ ਵੀ ਹੈ, ਜੋ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੈਲਪ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਊਗੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਅੱਗੇ ਜਿੰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੈਂਪ ਲਾਉਣੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੱਥ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਲਪ ਕਰਾਂਗੇ, ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਹਦੇ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਜਾਰੀ ਰੱਖਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਪੰਜਾਬ ਬਹੁਤ ਡਾਊਨ ਗਿਆ, ਸਿਹਤ ਪੱਖੋਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਕੈਂਸਰ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ੋਰ ਹੈ, ਸ਼ੂਗਰ ਦੀ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਹਾਲਤ ਹੈ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਘੇਰਿਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਔਖੇ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੂਗਾ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੂਗਾ, ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀ ਮਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰੂਗੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਐਨਆਰਆਈ ਵੀ। ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ, ਕੱਲ੍ਹ ਰਾਤ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ, ਅਸੀਂ ਬੈਠ ਕੇ ਪਲਾਨ ਕਰਾਂਗੇ ਵਧੀਆ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਸੀਂ ਕੈਂਪ ਦਿਖਾਵੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ 'ਤੇ ਜਾਇਆ ਜਾ, ਉਹ ਥਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਇਹ ਜਾਣਗੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਹੈਲਪ ਦੀ ਲੋੜ ਪਊਗੀ ਉਹ ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਲ। ਸਰ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਰੱਖੀ, ਅਪ੍ਰੈਲ 'ਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਪੇਂਡੂ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਮੰਦੇ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਖੋਲ ਦੇਣੇ ਆ ਉਹਦਾ ਹੀ ਬਦਲ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਜਾਓ ਕਿ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਐਨਆਰਆਈ ਸਨਮ ਕਾਲੋ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਸਰਹੱਦੀ ਖੇਤਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਹੋਰ ਅਜਿਹੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਹਾਂਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਸਨਮ ਕਾਲੋ ਹੈ ਜੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿੰਨੀ ਸਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇਸ ਕੈਂਪ ਨੂੰ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਕਰਨ ਲਈ ਜੀ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਉਤਸ਼ਾਹ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਦੁਪਹਿਰ ਦੇ 1 ਵਜੇ ਆ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 6,000 ਲੋਕ ਸੇਵਾਵਾਂ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਆ ਜੀ, ਹੈ ਨਾ, ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੇਵਾਵਾਂ ਔਨਗੋਇੰਗ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵੇਰੇ ਵਰਲਡ ਕੇਅਰ ਕੈਂਸਰ ਤੋਂ ਉਚੇਚੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਧਾਲੀਵਾਲ ਜੀ ਵੀ ਪਹੁੰਚੇ ਆ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੱਲ੍ਹ ਮੀਟਿੰਗ ਰੱਖੀ ਹੈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਪਲਾਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਆਲਰੇਡੀ 12 ਕੈਂਪ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰਤੇ ਆ ਜੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਸੁਖਵੀਰ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਐਮ ਪੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਬੱਬੂ ਅੰਕਲ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸਾਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜੀ ਸਾਂਝਾ ਕੰਮ ਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਸਾਡਾ ਜੀ।
तो ये रल मिल के ही काम करने वाले आते असी देखो लोगों की सेवा कर रहे हैं बहुत सैटिस्फैक्शन है जी। कितनी खुशी है क्योंकि एक सपना पूरा वाग होने वाग है बड़ी देर से कोशिश कर रहे थे एफर्ट्स कर रहे तो आज फाइनली कैंप की शुरुआत हो गई है। हाँ जी कितनी खुशी है इस गल बहुत सैटिस्फैक्शन है जी लोगों का प्यार देख के लोगों का जिदा उन्हों का फीडबैक मिल रहा असं सारे को जाके एक जी डायरैक्ट सेवा कर रहे हैं डायरैक्ट फीडबैक भी ले रहे हैं कि इनू अगे तो इंप्रूव किदा करिए जी तो जे कोई कमियां रह गई असं अगले आने वाले कैंपा उन्होंने इंप्रूव करा इंप्रूवमेंट करा तो साड़ी जी कॉन्टीन्यूअसली इंप्रूवमेंट प्रोसैसिस इन प्लेस हैगे साढ़े इतने बाजवा साहब ने होर भी टीम हैगी है सारी तो सारे काम करते रहेंगे जी तो इन्हों की साथ ना सारिया के वीर के साथ ना आप लगातार काम करते रहेंगे तो बहुत सैटिस्फैक्शन है जी। असी जी हूँ तक 6 से 7 कॉन्टैक्ट नंबर दे चुके हैं लोगों के सानू काफ़ी फोन आ रहे हैं पिछले किन्ने दिन के तो बड़ा दुख लगता जी स्टोरी सुन के एक कल सानू फोन आया सी कोई फीमेल ने 26 ईयर ओल्ड ने तो उन्होंने जिदा डॉक्टर ने जवाब देता है क्योंकि ट्रीटमेंट नहीं अफोर्ड कर पा रहे तो वो घर आ गए उन्होंने 3 बच्चे ने तो असी उन्होंने कल का ही उन्होंने केस टेक ओवर कर लिया तो असी कोशिश करांगे उन्होंने ट्रीटमेंट कराने का होर भी लोगों के बहुत फोन आ रहे हैं जी तो असी कॉन्टीन्यूअसली लोगों की हेल्प करांगे जितों जितों भी पर्सनली अटैच होकर लोगों के नाल तो ये काम करी जावांगे जी। इस मौके वर्ल्ड कैंसर केयर तो विशेष तौर पर पहुंचे कुलवंत धालीवाल ने कहा कि उन्होंने वालों लगातार अजिहे कैंप लगाए जा रहे हैं अज यह सरहदी खेत्र अंदर जो कैंप लगाया गया है इस नाल लोगों को बहुत सहूलत मिलनगियां। भीर जी पहले तो मैं थैंक्स करदा भीर जी संबंधी जी का जेडे कि आस्ट्रेलिया तो आए जिन्होंने मैनू बेनती की मैं आप इंग्लैंड तो कल ही पहुंचे इतने ठीक है बहुत वड्डी सेवा जी असी साढ़े भी वड्डे भाग है कि सानू इत्थे लेके आए वर्ल्ड कैंसर सारी दुनिया सेवा कर रही है पर दुआबा असी चैकअप कर चुके हैं मालवा असी बहुत चैकअप कर चुके हैं माझे दे विच असी पिछे सीगे ठीक है साड़ी पूरी कोशिश रही सी वध तो वध असी पहुँच गए भी असी डेरा बाबा नानक हो के गए सी पर असी चाहुंदे सी भी पिंडां दे विच वड़िया जाए गरीब लोगों तक पहुँच की जाए साडा मिशन भाई कन्हैया जी का जी दवाइया देनिया चैकअप करना एंड टाइम कैंसर का इलाज दोस्तों है जिहड़े वीर मैनूं सुन रहे हो जे पहली स्टेज फड़ लईए मैं अंकल जी मैं USA तो आया पहला सवाल इन्हां उत्तर सारे ही किया भी अंकल जी जे इत्थे किसी नूं रात नूं हार्ट अटैक हो जाए ऐसे एरिए कितने जाऊ बेचारा कहते कोई हस्पताल नहीं इतने नेड़े क्योंकि बॉर्डर एरिया क्योंकि गवर्नमेंट दी भी ये गाइडलाइनस होंगे इतने ज़्यादा कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकती ठीक है परंतु असी वर्ल्ड कैंसर तो संबंधी भीर जी जी इन्हों की बनी हुई है उत्थे जी NGO बड़ी ग्रेट काम कर रही है चॉइस एंड कंट्रोल असी मिलकर 12 कैंप असी ऑलरेडी अनाउंस कर चुके हैं इतने भी इतने लावे असी ऐसे एरिए खब्बे सज्जे ठीक है तो लगभग सारे इलाके चंगी तरह चैकअप कर देंगे ठीक है वर्ल्ड कैंसर इको संस्था जी दुनिया के कि जाके जा अज असी 7 किस्म का कैंसर इस पिंड चैकअप कर देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट किसी गरीब तो 1 रुपया नहीं लिया जाएगा ठीक है एंड उन्हें रस्ता दसया जाएगा जे किसी को कैंसर डायग्नोज होंगे कि इलाज कितों कराऊगा वो भी साढ़े डॉक्टर साहब मेरे नाल खड़े MD साढ़े धर्मेंद्र सिंह ढिल्लों तो ये कंट्रोल कर रहे हैं साढ़े सारे इंडिया असी खुद आए हैं इस बॉर्डर एरिए असी दोनों बंदे कदे इकट्ठे नहीं होंगे गे परंतु अज असी इतने इकट्ठे हुए हैं भी ये भैन भरा इतने भी रेंदे बॉर्डर एरिए ना सेहत सहूलतों की बहुत कमी होंगी है कितने भी चले जाओ अज तो 50 साल पिछे भी चले जाओ बॉर्डर की यही हालत होंगी है परंतु असी उन्होंने भैन भरावान ये तो नहीं भी मरण से छड़ दिता जाए नहीं असी पूरे पैरा देवे एंड मैं खुद कोशिश करूँगा भी जिन्हें भी वो कैंपा के मैं इतने हाजरी भर सकता भरूँगा मैं जोड़ा ये पहला कैंप आ वर्ल्ड कैंसर केयर वालों सरदार कुलदीप सिंह धालीवाल ग्लोबल अंबैसडर है जोड़े ऑलरेडी कैंप का उद्घाटन करके गए आप इतने होकर भी गए हैं जिहड़ा कैंसर का नाम रात बीमारी है तुहानू पता है बहुत जड़ कर चुकी है मतलब लोगों को पता ही नहीं लगता जो पता लगता उदों वो स्टेज बहुत अगे लंघ गई होंगे तो इन्हां दे टेस्ट बहुत महंगे आ वो तुहानू पता भी लोगों के जेबां तो बाहर है कैंसर का टेस्ट करवाना तो ये जिहड़ा इन्हां उपराला किया भी लोगों के घर तक ही टेस्ट लैके आ गए भी गड्डियां दे विच मौके ते टेस्ट होण डे आ ये बहुत वड्डी देन है इस इलाके नूं सनम कालों जी NRI परिवार आ एक कैंप लाना एक चलो एक वक्रा इशू आ जो आप आ गए अपने हथी सेवा करते हैं इतों वड्डी होर कोई सेवा नहीं हो सकती बहुत पिछड़िया इलाका वा पूरा बॉर्डर एरिया होने करके अवेयरनैस घट होने करके लोगों को इस एरिए बहुत लोड़ है जी मतलब चलो इन्होंने चंगा उपराला शुरू किया आस करते भी आने वाले दिनों सिलसिले को वधाया जाए एंड सब तो जी खुशी की गल इन्हों का प्रबंध बहुत वधिया इन्होंने फस्ट कैंप ही है पर इन्ना वधिया मैनेज किया वा इन्ना वधिया हर कोई चीज़ है भी हर एक बंदे हर फैसिलिटी जी टाइम सिर मौके पर हर कुछ मिल रहा बाकी इन्होंने धैया एक होर भी आ भी कल्ला कैंप लाने तक नहीं आ ये जिते कल इलाज भी करवाना पेगा किसी बंदे का किसी मरीज का वो भी पूरी मदद करे बाकी अं भी इन्होंने विश्वास दवाने भी जिते साड़ी लोड़ है कितने भी
असी हमेशा इन्हां दे नाल आ जिथे भी इन्हां नूं अपने कोल लोड़ होगी दवाइया की जां किदां वी इन्हां नूं आपां कोई प्रबंधां दी इन्हूं वधिया कीता जा सके असी इन्हां दी हर दिलों मदद करन नूं तैयार हमेशा तैयार। सरजीत कौर मेरा नाम आ, चक डोगरा पिंड आ, ते असी सुणिया वी इत्थे कैंप लगा वा, असी आए आ, असी चैक कराईआं अखां, निगाह चैक होई साडी, ते बाकी उन्होंने दस्या का भी तुसीं हुण ऐणका वाली थां जगह चैक कराओ, इत्थे हुण सानूं उन्हां जे दसना वा, फिर असी जे ऐणक लगेगी तो ऐणक लवावांगे, जे साढ़े लंच पैणगे तो लंच पावांगे। हाँ जी, मैं बलविंदर कौर हाँ, मेरा पिंड रापुर कलां है, तो मैं चैकअप कराने आई अपने, तो अजे तो सहूलत दिसन डे भी ठीक ही आने, गाड़ी चैक कराने पर पता लगेगा। दवाइयां भी दित्तियां जा रही हैं, टेस्ट भी जिहड़े बहुत महंगे टेस्ट हैं मुफ्त किए जा रहे, की लगता है बॉर्डर के लोगों लिए किड्डी कड्डी सहूलत है, क्योंकि अजे हस्पताल कोई इत्थे है नहीं गा। ना इत्थे दसो ना, तो ये सब तो अच्छा ही सहूलत है, बच सारे वास्ते ही सहूलत जी वधिया वा, जे इस तरह हो जाए पिंडा थावां विच आण के बाहर धक्के खाने ना पैण लोगों नूं, पिंडा थावां विच ठीक ही गल है, चंगी बहुत वधिया। सारिआं नूं सति श्री अकाल जी, मेरा नाम गुरनाम सिंह है, तो मैं इसे नगर के ग्रंथी सिंह की सेवा निभाउणा, तो इन्हां वीरां ने बहुत वधिया उपराला करके नगर के बहुत संगतां ने होर भी दूर दुराडे तो डेरा बाबा नानक तो उधर इधर लोको के चुगावां वाली साइड तो संगतां ने आ के इस कैंप का लाभ उठाया, बहुत वधिया ढंग तरीके दे नाल डॉक्टर साहबाना ने सेवा निभाई है, बहुत ही वधिया। मेरे संभाल दे विच पहला यह काम होया कि जिहड़ा इह साडे बार्डर एरिए नूं इह सहूलत मिली है, क्योंकि बहुत महंगे टैस्ट ने, गरीब परिवार नहीं करवा सकते, जिहड़े इन्हां वीरां दे संजोग दे नाल असीं इह टैस्ट करवा लए। मेरा नाम शेर अमीर सिंह है जी, ये जिहड़ा एन आर आई वालों सनम कालों की रहनमाई हेठ साडे बार्डर एरिए ते एक जिहड़ा चंगा उपराला किया गया, क्योंकि बार्डर एरिए नूं बहुत ही इसकी जरूरत सी, क्योंकि जो कैंसर लेवल तक जिहड़े सारे टैस्ट आ वो लोगों को फ्री की सहूलत आ, होर भी दवाइया भी मुफ्त दित्तियां जा रही, मैं इन्हों वधाई देना कि गांह भी अगे तो ये साडे इलाके का जिहड़ा ये खास ख्याल रखें। सरजीत कौर वड्डा फतेहार, की कहना चाहोगे अज इत्थे कैंप च आए हो, किवें चैकअप किस तरह होया तुहाडा? चंगा ही होया साडा, चंगा वधिया ही होई, दवाई भी दित्ती उन्हें, किड्डी कोडी सहूलत मिलदे हो कि बिना खर्चे तो टेस्ट होए दवाइयां मिली हैं? हां, चंगा ही मानने आ सहूलत। हाँ जी, वह पिंड ग्रंथगाड़ी, हाँ जी बहुत वधिया टेस्ट होए, बहुत वधिया दवाई, हाँ जी सोहने लगे, ठीक लगे आ, हाँ जी वधिया लगे आ, दवाइयां भी मिली हैं? हाँ जी दवाइयां ही मिलियां, ठीक वधिया टेस्ट भी होए, ठीक वधिया, हाँ जी किड्डी कोडी सहूलत मिलदी हो? हाँ जी बहुत वधिया होया, बहुत वधिया, शनि दा धन्नवाद करदे आ अहीं। अजनाला तो गुरप्रीत सिंह ढिल्लों की रिपोर्ट, वधेरे खबरों लिए तुसी देखते रहो अजीत वैब टीवी। देश दुनिया दी ताज़ा खबरों के लिए हुणे प्ले स्टोर तो डाउनलोड करो पंजाब दी आवाज़ अजीत न्यूज़ ऐप, हुण तुहाडा अपना अजीत हर सोशल मीडिया प्लेटफार्म के उत्ते उपलब्ध है। फेसबुक के उत्ते हुणे लाइक ते फॉलो करो अजीत दा ऑफिशियल पेज डेली अजीत, ते हाँ नाल ही दोस्तां नूं पेज लाइक करन दे लई इनवाइट करना ना भुलना। इन्ना ही नहीं, हिंदी दे विच खबरां वास्ते लाइक ते फॉलो करो साडा फेसबुक पेज अजीत समाचार हिंदी, यूट्यूब दे उत्ते वीडियो खबरां देखण दे लई हुणे सबसक्राइब करो अजीत दा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अजीत वैब टीवी। तुहाडा अपना अजीत हुण ट्विटर ते इंस्टाग्राम दे उत्ते भी उपलब्ध है। ट्विटर दे उत्ते खबरां दे लई फॉलो करो डेली अजीत, ते इंस्टाग्राम दे उत्ते खबरां दे नाल नाल वीडियो देखण दे लई फॉलो करो ब्लू टिक वाला साडा ऑफिशियल चैनल डेली अजीत। इना ही नहीं, अजीत दे वीडियो हुण तुसीं एप्पल टीवी दे उत्ते भी वेख सकदे हो, ते नाल ही अजीत अखबार दा डिजिटल एडिशन पढ़न दे लई डाउनलोड करो अजीत ई पेपर ऐप। तुहाडा अपना भरोसेयोग चैनल, तुहाडी अपनी आवाज़, पंजाब दी आवाज़ अजीत।